देखिए ये हमने तेल गरम कर रखा है। अभी मैं गरम मसाला डालूँगी। देखिए अभी मैं जीरा डालूँगी इसमें। अभी मैं ये प्याज, अभी मैं इसमें प्याज डालूँगी। देखिए अभी मैंने प्याज डाला है। देखिए ये प्याज अभी पक रहे हैं। देखिए मैं अभी अदरक पेस्ट डाल रही हूँ इसमें। अभी अदरक पेस्ट डाला है। देखिए ये हमारा पक गया है प्याज। अभी मैं चिकन डालूँगी। अभी मैं चिकन डालूँगी इसमें मैरिनेट करके रखा था। दही, हल्दी, नमक, मिर्ची सब मिक्स करके अभी मैं इसको पकाऊंगी। देखिए अभी मैं हल्दी आधा चम्मच, 2 चम्मच मिर्ची पाउडर, 2 चम्मच धनिया पाउडर, 2-3 चम्मच और 4 चम्मच नमक, 1 चम्मच। देखिए मेरा चिकन पक रहा है। अभी मैं मसाला पिसा हुआ डालूंगी। ये पक जाए, ये पक रहा है। देखिए अभी मैं थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ। अभी मैं इसको पकाऊंगी। जी तो मैं धनिया डाल रही हूँ। ये हमारी पक गई है। ये हमारी चिकन की सब्जी। ये हमारी चिकन की सब्जी बन गई है। लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें।